नमस्कार। आज हम आप लोगों के बीच लेकर आए हैं आस्था एड सिरप। हम इस मेडिसिन के बारे में जानेंगे किस किस प्रॉब्लम में यूज कर सकते हैं, इसकी डोजेज क्या है, इसका कॉम्पोजिशन क्या है, इसकी कॉस्ट क्या है, किस कंपनी की है, कितनी ml की है, यह सब सारे कुछ जानेंगे इस वीडियो में हम लोग। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड फॉलो करें। हम लोग इसके कॉम्पोजिशन के बारे में जानेंगे, जिसमें लिखा हुआ है ब्लाटा ओरिएंटलिस, जेस्टेशिया एल्टोडा, सेनेगा, लोएलिया इन्फ्लेटा, इफिका, ग्रेंडेलिया और मैग्नीशियम फॉस्फोरिकम। यह सब सारे मेडिसिन इसमें मदर टीचर के फॉर्म में है और ब्लाटा 3x से है और मैग्नीशियम फॉस्फेट x है। डोजेस के बारे में जानेंगे तो एडल्ट के लिए 5 ml 1 टीस्पूनफुल एवरी 3 आवरली, मतलब 1 चम्मच हर 3 घंटा पे आप इसे ले सकते हैं। बच्चों के लिए 2.5 ml हाफ टीस्पूनफुल एवरी 3 आवर, मतलब आधा चम्मच दिन में, मतलब हर 3 घंटा पे आप दे सकते हैं और हैज प्रिस्क्राइब बाय फिजिशियन। यह 115 ml की आती है और इससे बड़ी भी आती है, लेकिन हम जो अभी आपके सामने वीडियो बना रहे हैं 115 ml की है। इसकी कॉस्ट के बारे में जानते हैं तो 130 रुपीज़ इसकी कॉस्ट आती है। 1.13 पैसा पर ml की आती है। यह बैक्सन ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल प्योरिटी एलटीडी की है। और अब हम जानेंगे, जैसे खांसते खांसते किसी को सांस काफ़ी ज़्यादा फूलने लगना, या पहले से सांस बहुत ज़्यादा फूलता हो, या खांसी बहुत ज़्यादा हो, खांसी से घबराहट बेचैनी वाली खांसी हो, कफ की वजह से घबराहट हो, थोड़ी थोड़ी कफ निकलता हो, तो ये सब सारे प्रॉब्लम में आप इसे यूज कर सकते हैं। आप इसे एक बार यूज करके देखें। और या अस्थमा का प्रॉब्लम हो बहुत दिनों से, या इधर ही स्टार्ट हो, तो आप इस प्रॉब्लम में आप इसे ले सकते हैं। अगर हमारा ये वीडियो आपको लोगों को पसंद हो तो लाइक अवश्य कर दें, और कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर आप मैसेज करें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। मैं ऐसे ही किसी भी कंपनी का ऐड नहीं कर रहा हूँ। हमारे पास जो भी मेडिसिन आता है मैं उस पर वीडियो बनाता हूँ, और मैं इसका रिज़ल्ट देखा हूँ, काफ़ी अच्छी रिज़ल्ट है, जिसकी वजह से मैं वीडियो बना रहा हूँ। आप लोग भी चाहें तो एक बार यूज करके देख सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।